जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स। आज मैं आपको सर्दियों में चाय का मसाला बनाना बताऊंगी। ये मैंने सभी मसाले इकट्ठे किए हैं। सौंठ, दालचीनी, जायफल आधा डालूंगी मैं इसमें। ये काली मिर्च है, ये सौंफ, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। ये लौंग और ये इलायची। इन सभी को मैं कढ़ाई में गरम करूँगी 2-3 मिनट के लिए। इसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है जब इन्हें गरम करते हैं, ताकि इसकी नमी निकल जाए और ये मिक्सी में पीसने में अच्छा रहे। ये मैंने कूट लिए, आप पहले भी कूट के सेक सकते हैं। मैं अपनी मिक्सी में डालकर इन्हें पीसूँगी सभी मसाले को एक साथ। इस तरह से ये बिल्कुल बारीक पीस लें। ये मसाला बनकर तैयार है। देखिए, जब भी आप चाय बनाएं ये मसाला डालें। सर्दियों में आपकी चाय बहुत ही टेस्टी बनेगी। आप इसे अच्छे से सूखी एयर टाइट डिब्बे में भरकर रखें। ये खराब नहीं होगा, पूरा साल भर भी चल सकता है आपका ये मसाला। आप इस तरह पीस कर रख सकते हैं और जब मन चाहे चाय बनाएं और इस मसाले को डालें और चाय की चुस्कियाँ लें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।